चलिए जानते हैं कौन सा कुत्ता आपको कितनी देर में मार सकता है। और लास्ट वाला है इन सब का भी बाप, नंबर 9 ग्रेट डेन, ये 20 मिनट में आपकी जान ले सकता है। नंबर 8 बॉक्सर डॉग, ये 17 मिनट में ही आपको टपका डालेगा। नंबर 7 वोल्फ हाइब्रिड, ये 15 मिनट में आपकी जान ले सकता है। नंबर 6 हस्की डॉग, ये 12 मिनट में ही आपको ऊपर पहुंचा देगा। नंबर 5 बुल मास्टिफ, ये 10 मिनट में ही आपको खत्म कर देगा। नंबर 4 डाबरमैन पिंस्चर, ये 7 मिनट में आपकी जान ले सकता है। नंबर 3 जर्मन शेफर्ड, ये 4 मिनट में आपकी जान ले सकता है। नंबर 2 रॉट व्हीलर, ये 3 मिनट में आपकी जान ले सकता है। और लास्ट वाला देखने से पहले अगर आप शराबी नहीं हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि चैनल को सब्सक्राइब वही करेगा जो शराबी नहीं होगा। नंबर 1 पिटबुल, ये पल भर में ही आपको खत्म कर देगा।